अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग, अनदर वीडियो। तो क्या हाल है आप सब लोगों के? उम्मीद है सब लोग ठीक होंगे, फिट होंगे, मज़े में होंगे और लाइफ को अच्छी तरह एंजॉय कर रहे होंगे। तो अभी हुए दिन के ढाई और आज का व्लॉग करते हैं शुरू। तो भाई सीन कुछ ऐसा है कि मुझे जाना है, अभी बाज़ार जाना है। खैर अभी बाज़ार से वापस आया हूँ, शॉप का सामान लेके आना था वो लेके आया हूँ। अभी वापस आ गया हूँ अपने घर और अभी की स्टोरी कुछ ऐसे है कि मुझे जाना है, बाज़ार जाना है और कुछ शॉपिंग करनी है अपने लिए। जैकेट लेके आनी है और दो चार चीज़ें और हैं वो लेके आनी है। आपको बताता हूँ क्या क्या लेके आना है। खैर अभी तो नहीं बताता क्योंकि फिर सस्पेंस नहीं रहेगा, थोड़ा सस्पेंस भी तो रखना है। तो उसके लिए क्या है कि मुझे जाना है बाज़ार शॉपिंग के लिए। तो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि अभी घर वापस आया हूँ शॉप से। तो पहले खाना खा लूँ क्योंकि खाना भी ज़रूरी है। जब तक मैं खाना खाता हूँ तब तक आप ये चेक करें ज़रा टाइम लैप्स। तो सीन कुछ ये है, खाना शाना मैंने खा लिया, टाइम काफ़ी हो चुके हैं अभी खाना खाने के चक्कर में। टाइम हुए 4:30 हो गए। 4:30 हो गए और अभी निकलते हैं। तैयार हो चुका हूँ मैं दोबारा से रेडी। तो अभी बस निकलना है। ये बाइक है, इस पे हम जाएंगे और माजिद जाएगा साथ। इसको तो आपने देखा ही होगा किसी ब्लॉग में। क्या हाल है माजिद? ठीक है भाई जान। ठीक है, सेहत ठीक है आपकी? चले, ठंड बहुत है। बाइक चलाएं, चलाओगे? चाबी चाबी तो ऊपर ही रहेगी, ऊपर चाबी चाहिए ना। ले लिए, एक चीज़ में हम कामयाब हो चुके हैं। अभी दूसरी तरफ जाना है। बाय द वे इस टेंट के बारे में आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ। ये यहाँ से पीछे वाली साइड जाओ तो ये बहुत बड़ा बाज़ार है, एशिया का सबसे बड़ा बाज़ार है ये। और बड़ा मतलब कि लॉन्ग डिस्टेंस, बड़ा मतलब समझ जाओ यार कि लंबा बाज़ार है, ये चक्कर है। अभी जाना है, जाके टी शर्ट लेनी, टी शर्ट नहीं लेनी बल्कि शर्ट लेनी है, शर्ट लेनी है। अपने काम निपटाने के बाद हमने भूख भी लगी थी तो फिर रिफ्रेशमेंट का कोई सीन ओके किया, फिर वापस घर।
यार। और शॉपिंग क्या की है, कोई 7 घंटे हमने लगाए लेकिन चस नहीं आई, मज़ा नहीं आया। वापस आ गए तो सिर्फ एक शूज़ लिए और एक आध सूट लिए, वो आपको बाद में बताऊंगा। तो बस यही थी आज की स्टोरी। आधी शॉपिंग हुई है अभी, अभी कुछ चीज़ें रहती हैं वो कल करेंगे। कोई आधा एक घंटा हमने लगाया एक शॉप पे, उधर से कुछ पसंद ही नहीं आया, मज़ा ही नहीं आ रहा था। तो मैं फिर उधर से वापस आ गया हूँ। मैंने कहा आज नहीं लेनी यार, फिर लेंगे। तो खैर वापस आ गए। तो बस ये थी आज की स्टोरी। तो इस व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड पीस आउट, बाय बाय।